साथियों नमस्कार, एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट ट्रेनिंग मास्टर। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे रेसवास एलएस सिरप। साथियों रेसवास एलएस सिरप बहुत ही बेस्ट कंपोजिशन है। आगे चल के हम कंपोजिशन की भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे डिस्क्रिप्शन की, साथ ही साथ कंपोजिशन की बात करेंगे, यूजेस एंड बेनिफिट की बात करेंगे, साइड इफेक्ट एंड हाउ टू वर्क इन द बॉडी। कहने का मतलब है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करेंगे रेसवास की, एंड व्हेन नॉट टू यूज, और इसको इस्तेमाल कहाँ नहीं करना है। वार्निंग की बात करेंगे, इंस्ट्रक्शन की बात करेंगे, एंड बेस्ट डोजेस की बात करेंगे। साथियों रेसवास एलएस सिरप शुगर फ्री सिरप है। साथियों शुगर रोगी भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, जो डायबिटिक पर्सन होते हैं या जिसमें हीमोग्लोबिन में शुगर की मात्रा बढ़ी रहती है, जिन रोगियों में, वो भी इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथियों ये कॉम्बिनेशन मेडिसिन है यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ कफ विद म्यूकस, बलगम वाली खांसी। कहने का मतलब है जो है खांसी के साथ जिसमें बलगम आता है, जिसमें सर्दी जुकाम हो जाता है, आंखें लाल हो जाती हैं, छींक हो जाती है, सपोर्टिव मेडिसिन के साथ इस सिरप को देने से खांसी तुरंत ही ठीक हो जाती है। और इट थिन द म्यूकस इन द नोज, विंड पाइप एंड लंग्स। और ये क्या करता है कि नोज में और फेफड़ों में और जो रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट है या पाइप है, उसमें जो बलगम जम जाता है उसको जो है लूज कर देता है। और उसके बाद क्या होता है, मेक इट ईजियर टू कफ आउट, और उससे आसानी से निकल जाता है। एंड इट आल्सो प्रोवाइड रिलीफ फ्रॉम रनिंग नोज। जैसा कि साथियों अभी बताया कि सर्दी लग जाती है, सर्दी में क्या होता है कि आंखें लाल हो जाती हैं, आंखों से पानी निकलने लगता है और छींक बहुत होती है, और नोज में इचिंग होती है, वाटरी आइज हो जाती है। ऐसे केस में रेसवास एलएस सिरप का इस्तेमाल करेंगे, तुरंत ठीक हो जाएंगे। साथियों रेसवास एलएस सिरप शुगर फ्री सिरप है, 90 रुपए की 100 ml की ये बॉटल है। ये साथियों देखिए इसमें एमआरपी है 100 ml को डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज का ये प्रोडक्ट है। साथियों सभी केमिस्ट की दुकान पे आसानी से मिल जाएगी। साथियों कंपोजिशन की बात करेंगे तो इसमें एम्ब्रेक्सॉल मिला है 30 mg, साथ ही साथ लीवोसाल्ब्यूटामॉल सल्फेट मिला है 1 mg, एंड गुएफेंसिन मिला है 50 mg, एंड फ्लेवर्ड क्वांटिटी सफिशिएंट मिला है। 3 मेडिसिन का इसके अंदर कॉम्बिनेशन है। साथियों यूजेस एंड बेनिफिट की बात करेंगे तो जैसा कि अभी डिस्क्रिप्शन में बताया, ट्रीटमेंट ऑफ कफ विद म्यूकस। साथ ही साथ क्या है ये मतलब रिलीव द सिम्टम्स लाइक वाटरी आइज, जैसा कि अभी बताया है। साथ ही साथ छींक बहुत आती है, जुकाम हो जाता है, रनिंग नोज होता है, थ्रोट इरिटेशन करती है। ऐसे केस में सिरप को देंगे तुरंत ठीक हो जाएगा। ब्रांको स्मास की समस्या है या प्रोडक्टिव कफ प्रॉब्लम है, एलर्जिक खांसी है, उसमें भी इसका बहुत अच्छा उपयोग है। साथियों डोजेस की बात करेंगे तो इसका डोज जो है डिपेंड करता है डॉक्टर पे कि कैसी खांसी है, किस तरह की प्रॉब्लम है, तो जो है प्रिस्क्राइब बाय डॉक्टर। अदरवाइज हेल्दी पर्सन है, अगर उसको खांसी आती है तो 5 ml सुबह और शाम, या फिर 7.5, कहने का मतलब 1 चम्मच पूरी, एक आधी चम्मच सुबह और शाम जो है इसको देने से तुरंत आराम मिल जाएगा। साथियों साइड इफेक्ट की बात करेंगे तो इसमें बहुत साइड इफेक्ट नहीं है, क्षणिक साइड इफेक्ट हैं जिसको इस्तेमाल करने से नोजिया एंड वोमिटिंग के चांस होते हैं, कभी कभी पेट अपसेट हो जाता है, डायरिया बनने के चांस हो जाते हैं, और एलर्जिक रिएक्शन के चांस होते हैं। तो इस तरह के कुछ क्षणिक इसके साइड इफेक्ट हैं। साथियों हाउ टू वर्क, ये रेसवास एलएस कफ सिरप बॉडी के अंदर जाके वर्क कैसे करता है, तो जैसा कि अभी बताया 3 कॉम्बिनेशन सिरप है, जिसमें एम्ब्रेक्सॉल मिला है, लीवोसाल्ब्यूटामॉल मिला है, गुएफेंसिन मिला है, जिसका काम है टू ट्रीट कफ विद म्यूकस। कहने का मतलब है तीनों कॉम्बिनेशन मिलके जो है खांसी जो म्यूकस वाली होती है उसको ठीक करती है। और जो है इसमें साथियों जो मतलब एम्ब्रेक्सॉल मिला है, ये एक तरह का म्यूकोलाइटिक है। ये क्या करता है, विच थिन एंड लूजेस द म्यूकस, जो मतलब उससे क्या होता है बलगम जो है मेक इट आउट ईजी, मतलब बाहर आसानी से निकल जाता है। साथियों जो लीवोसाल्ब्यूटामॉल मिला है, ये ब्रांको डायलेटर होता है। ये क्या करता है, मतलब एयरवेज या विंड पाइप होती हैं उनमें जो है रिलैक्स करता है, जो है क्या होता है आराम पहुंचाता है। उससे क्या होता है कि मतलब म्यूकस तो आसानी से निकल जाता है, और जो इन्फ्लामेशन है, सूजन है, वो कम हो जाती है, और खांसी कम हो जाती है। गुएफेंसिन है वो एक तरह का एक्सपेक्टोरेंट है, वो डिक्रीज द स्टिकनेस, मतलब जो चिपचिपापन है उसको कम कर देता है, और बलगम उससे आसानी से निकल जाता है एयरवेज से। तो इस तरह से ये वर्क करती है। साथियों इसका इस्तेमाल कहाँ नहीं करना है, अगर इस सिरप को पहले कभी इस्तेमाल किया है रेसवास एलएस, तो इसके कंपोजिशन से अगर एलर्जी है
तो ऐसे केस में इसका इस्तेमाल नहीं करना है। साथ ही साथ जिनको गैस्ट्रिक अल्सरेशन है उसमें इसका इस्तेमाल नहीं करना है। वार्निंग की बात करेंगे तो प्रेग्नेंट महिलाएं जो है इसका इस्तेमाल नहीं करेंगी बगैर डॉक्टर की सलाह के। साथ ही साथ ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स हैं वो इसका इस्तेमाल नहीं करती हैं। जब भी ड्राइवरिंग या हैवी मशीन पे वर्क करते हैं तो इसका इस्तेमाल नहीं करना है। साथियों, इंट्रैक्शन की बात करेंगे तो बहुत सी दवाइयों के साथ इसका इंट्रैक्शन है। तो जब भी कोई पहले से दवा चल रही हो या कोई बीमारी हो तो डॉक्टर को या फार्मासिस्ट को जरूर बताएं। जैसे कि बीटा ब्लॉकर कोई दवा चल रही है, एटिनोल चल रही है तो उसके साथ इसको नहीं देना है। एंटी फंगल कोई दवा चल रही है, कीटोकोनाजोल चल रही है उसके साथ नहीं देना है। प्रोपेनोलॉल के साथ नहीं देना है। फ्यूसीमाइड के साथ नहीं देना है। और हार्ट डिजीज है उसके साथ नहीं देना है। जिसको झटके आते हैं उनको ये जो है नहीं देना है। साथियों, इसी के साथ विराम देंगे। किसी तरह की क्वेरी है आप हमें जरूर कमेंट करिए। साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। साथियों, नमस्कार।